खांसी के लिए घरेलू उपाय। सबसे पहले खांसी कौन सी है? सूखी खांसी है, गीली बलगम वाली खांसी है, इन्फेक्शन से खांसी है या पॉल्यूशन से खांसी? सबसे पहले तो हमें ये देखना। हाँ, सबसे पहला घरेलू उपाय आप करेंगे, अगर आप चाहते हैं कि दवाइयों के बिना ही आप ठीक हों तो आप हो सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको पूरा ध्यान रखना है, नियम को फॉलो करना है। पूरे दिन में आप ठंडा पानी बिल्कुल नहीं पिएंगे, बाहर की डिब्बा बंद चीज़ें, बाहर के जूस, पैकेट वाली चीज़ें, मसाले, खट्टी चीज़ें, इन सबको छोड़ेंगे, क्योंकि ये चीज़ जो है खांसी को और बीमारियों को और भी ज़्यादा बढ़ाने में हेल्प करता है। तो सबसे पहले बाहर की चीज़ें अवॉइड करेंगे, ठंडा पानी बिल्कुल नहीं, खट्टी चीज़ें बिल्कुल नहीं। फिर क्या करेंगे आप? सबसे पहले सुबह उठ के 1 गिलास उबाल के पानी लेंगे, जिसमें कि 1 चुटकी नमक और हल्दी डालेंगे, और ये चीज़ आपने डेली यूज़ करना है, डेली पीना है। इससे क्या होगा, आपको बहुत ही फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि हल्दी जो है एंटीबैक्टीरियल है। अगर आपको कोई बैक्टीरिया की वजह से इन्फेक्शन है या कोई और प्रॉब्लम है तो बहुत ही फ़ायदा करेगी। तो उपाय मैंने खुद से कई बार अपनाया है और हर बार मैंने यही देखा है कि बहुत आराम पड़ा है। कई बार ऐसा है कि बहुत ही गंदी खांसी होती है और कंट्रोल से बाहर होती है, उस टाइम भी मैंने इसको फॉलो किया और करवाया, तो उससे सबको फ़ायदा मिला।